यार मेरी चाची मेरे घर से कब गए थे वो पता है क्या तुम्हें? ये अभी लास्ट टाइम जो आए थे वही ना? हाँ वही। 3 तारीख को गए थे वो। पक्का याद है ना तुम्हें? हाँ मुझे पक्का याद है। उसका अगले दिन 4 तारीख को तुम्हारे पीरियड्स आए थे, तुमने बताया था। हाँ तुम्हें वो भी याद है? ऑब्वियसली, तुम्हारे पीरियड्स की डेट कैसे भूल सकता हूँ मैं। तब तो तुम्हें उससे पहले की भी डेट याद होगी। हाँ वो भी याद है, उससे पहले 5 तारीख को आए थे। सो स्वीट। चूतिया, इतना ध्यान अपने करियर पर दे वरना जिंदगी भर मेरे पीरियड्स गिनता रह जाएगा और हमारी शादी नहीं होगी लवड़ू। गर्लफ्रेंड की ऐसी गालियों को पचाना है बहुत ही मुश्किल, लेकिन जब सतमोला हो साथ तो फिक्र की क्या बात। सतमोला खाओ खुद भी पचाओ।